Hello people, welcome back to my channel that is Grace with Passion featuring Nishi and Pratik. Hi mommy, कैसी है तबीयत आपकी? बाबू अब तो बढ़िया, बेटर है, बेटर है और लेकिन अभी थोड़े थोड़े चक्कर। हाँ, मम्मी को वीकनेस है। मम्मी को बोला है खूब केला खाओ, खूब आलू खाओ जो मम्मी को पसंद है। तो मोटे नहीं हो? नहीं होगी, अभी तो रिकवरी चाहिए, तो रिकवरी में आप अच्छा अच्छा खाओ, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे आप मेरी गुड़िया बोले। हाँ, अच्छे से खाना है। नेक्स्ट वीडियो में हम चाहते हैं कि हमारी ऑडियंस देखे आप प्रॉपर फिट हो। ठीक है, तो आज मम्मी मैं आपकी साड़ी पहन रही हूँ। बहुत सुंदर साड़ी है मम्मी की एंड मेरे को पहननी थी काफी टाइम से, और मम्मी के पास इतने ब्यूटीफुल सूट कलेक्शन रखे है पुराने, सो हम लोग वो भी बनाएंगे, हॉल्टर नेक वाले। तो मम्मी उस जमाने में भी हॉल्टर नेक पहनती थी। ओह, पता नहीं था मम्मी के पास इतना खजाना भी होगा। गाइस, मम्मी पहली बार बैठेगी झूले में, इतना अच्छा वेदर भी हो रहा है। हाँ, आराम से बैठ, नहीं गिरोगे, कुछ नहीं, आराम से आराम से। पीछे हो जाओ थोड़ी, ज्यादा मत, मतलब हल्का हल्का हिलाना, ज्यादा नहीं। हाँ, बस हल्का हल्का झूलो, तेज वाला झूला नहीं है। Hello people, so before moving ahead in the video, I would really like to talk about one of the major concerns, which is acne. A lot of people are facing acne issues, even my husband goes through the same. So I have been trying these products by Derdermaco. It is the salicylic range. Now it has got beta hydroxy acid. It directly targets to enlarged pores, blackheads and acne. So let me tell you what are the products. The first product is the Derdermaco 2% salicylic acid face serum. It clears out the pores by detaching the dead skin cells and other debris from within the pores, allowing the skin to get clear over time. This serum helps in getting rid of acne with regular usage. When using active ingredients, it is important to use broad spectrum sunscreen to avoid sun damage, and I have got this 1% hyaluronic sunscreen aqua gel. So this 1% hyaluronic sunscreen aqua gel has the power of SPF 50 and PA++++ formulation. It's super lightweight, fragrance free and dissolves like water. The combination of hyaluronic acid and vitamin E helps fight sun damage, also reduces fine lines, wrinkles. Now you can also replace your normal face wash with this 1% salicylic acid gel daily face wash by Derdermaco, and aap ye sare products try kar sakte ho. Also use my coupon code GRACE2022 to avail 20% off on all the products. So I hope you like all these products, and if you do want to buy these products, I have mentioned the link in the description box below. What are you waiting for? Go shop right now. All the new products by Derdermaco are fragrance free. Every time you buy them, Derdermaco will link your order to a child that they help to educate along with Bhumi. They have pledged to help 10,000 plus students across. So I told Pratik ki ghar jaldi aana so that you could help me wear a sari, but as usual mera pati late hai. I'm trying to open this blouse ka thing, but ye itna purana ho chuka hai, matlab itne achhe se purani sari tabhi sambhal ke rakhi hai. Iska kaanch thoda sa wo hai. तो मैं इसको थोड़ा लूजन अप कर रही हूँ। गाइस, मैं आपको एक फन फैक्ट बताती हूँ। जब बचपन में ना मेरे टीथ के बीच में बहुत सारा गैप था, मेरी मम्मी ने मेरे दांत सही करवाए थे, माई टीथ वर ऑल उबड़ खाबड़, तो पूरा तोड़ के, दूध के दांत होते हैं तो पूरा तोड़ के प्रॉपरली बनवाया, सो थैंक यू मम्मी। क्योंकि एक्चुअली जब बड़े होते ना, ये छोटी छोटी चीज़ें तो बचपन में ठीक हो जाती हैं, बड़े होकर थोड़ा कॉन्शियस फील होता है, सो मम्मी ने मेरा बहुत ध्यान रखा था इस चीज़ में। गाइस, मैंने साड़ी पहन ली है, मैं भी पूरा फुल लुक दिखाऊंगी। दिस साड़ी इज अ प्योर ब्लिस, मतलब इतनी अमेजिंग है ये और इतनी लाइट वेटेड है, ऐसा लग रहा है मैंने साड़ी ही पहनने को, मतलब बहुत अमेजिंग साड़ी है। तो आई हैव गॉट दीज इयर रिंग्स, एग्जैक्टली मैचिंग है और बहुत ही प्रिटी इयर रिंग्स है ये। लेट मी शो यू, सो दीज आर द इयर रिंग्स एंड दीज आर रियली प्रिटी। Oh my god, look, who is this? Guess karo kiski naam. Ye to Nishi lagi nahi rahi hai. Ye tumhari mom ki
साड़ी है। मेरी मम्मी की साड़ी? हाँ, कब की है? तुम्हारी मम्मी ऐसे हॉल्टर नहीं पहनती थी। ये कब की साड़ी है? ये है कब की साड़ी? गजब की लग रही है यार, तो बिल्कुल लेटेस्ट साड़ी लग रही है। ये इस टाइम पे ट्रेंड में आ गया, ये जो सीक्वेंस ट्रेंड में आ गया है। सोचो गाइस, मतलब जो फैशन जाता है वो आता भी है, तो आप लोग कभी सोचा मत करो कि अभी पहन लेंगे तो फैशन खत्म हो जाएगा, ऐसा नहीं है। देखो बंदी है, इतनी ब्यूटीफुल लग रही है ये साड़ी। वैसे भी मुझे लगता है मेरा रॉयल ब्लू या ब्लू कलर चल रहा है, मैंने तब से रॉयल ब्लू जब भी पहना अच्छा ही लगता है, तो ब्लू इज गोइंग टू बी माय फेवरेट कलर फ्रॉम नाउ। इट्स रॉयल ब्लू, रॉयल ब्लू और एनी ब्लू। तुम्हारे झुमके कितने अच्छे लग रहे हैं, झुमके भी तुमने बिल्कुल मैचिंग। हाँ, अमेजिंग यार। तो गाइस थोड़ा थोड़ा ये तुम कैसे, क्या ऐसे तुम मार जाओगी, क्या करोगी? ऐसे जाऊंगी, पागल हो, सल्ली सावित्री बन जाऊंगी ना, वेट ना। हां, आई विल डू लाइक दिस। हां, पू बनी पार्वती। हां, ऐसे जाऊंगी। मैं लोग एक्चुअली विसर्जन में जाना है, सो ही इज आस्किंग कि कैसे जाऊंगी। हां, सो आई एम गोइंग लाइक दिस। ये ठीक है? हां, ये सही है। बट मैं बहुत ओवर ड्रेस हूं, सब शो होने वाले हैं, बट ठीक है। बता सब स्लीपर्स देख लीजिए गाइस, मैचिंग की स्लीपर्स पहन लीजिए। अभी से आप स्लीपर्स नहीं डालेंगे, एक चीज तो नॉर्मल रहे। मम्मी देखो, ये मम्मी साड़ी कब की है आपकी? पहले की। तुमने साड़ी ऐसे पहनी थी पहले? हाँ, ये साड़ी आपकी है? ये कब की है ऐसे बताओ एग्जैक्ट। 25 साल पहले ऐसी साड़ी पहनती थी। बाप रे, क्या बात है, बड़ी बहुत सुंदर। इधर आओ, वहाँ मम्मी उस टाइम भी वर्क चलता था ये ग्लिट, ये वाला। बताओ ये कहाँ का है? अब कहीं का भी हो, सन्मुख का बोल दो। सन्मुख फैशन उसी का ही है, हैं पापा ने वहीं से लिया। वेरी गुड। अब मैं सर्जन का ऐसे करूंगी, बट आगे करूंगी। पापा को बुलाओ, पापा याद है ये साड़ी ऐसे करके। बहुत शिकायत है। क्या शिकायत है? बॉलीवुड में क्यों नहीं थे? अच्छा, जब मम्मी नई नई शादी करके आई थी ना, तो मैं पैदा नहीं हुआ था शायद, ठीक है, और उसके बाद मैं कम से कम 5-6 साल बाद हुआ। अगर चली जाती तो हिट हो जाती। बिल्कुल सुपर डुपर आराम से भाग भी शो कर रही होती। मम्मी अभी भी आप हिट ही हो, अभी भी आप हिट हो। हाँ, यूट्यूब पे भी आप हिट हो। हाँ, सो गाइस हम लोग के एकता के यहाँ यहाँ पे सजा हुआ है पूरा विसर्जन के लिए। हेलो बड़ी मम्मी। हेलो। तो आज हम लोग ये गणपति पप्पा का विसर्जन करेंगे। एकता अभी भी आ रही है रूम में। ब्रो व्हाट्स अप? ये मम्मी मम्मी की, हाँ यार शोरूम की है, 25 इयर्स बैक। हाँ ये चल भी रहा है। एग्जैक्टली, हम लोग ये आइडिया, यही अतरंगी आइडियाज करते रहते हैं। वो दुपट्टा ले लो अम्मा, लेके आइए। व्हाट, मैंने किसकी साड़ी पहनी है? ये हाँ। आपको याद है मम्मी की कभी ये साड़ी पहनी थी? बहुत पहले, अच्छी लग रही है। ये किसने है? ये लगा नहीं है, नहीं है। ये पसंद किसने कराई थी? ये पसंद ना, कोई याद नहीं। नहीं नहीं मैंने कराई थी, मैंने कराई थी। ये मैंने मैंने ऐसा सुना नहीं था इसके बारे में, मैं आज सुन रहा हूँ। ये चीज होती है कि पूरा ये जोत गली है, बट बहुत अच्छा डेकोरेशन, ब्यूटीफुल डेकोर तो बहुत अच्छा है ये।
वो घुल जाएगा इसमें शायद। खाली कर तू क्या? हाँ और क्या? सब जो भी। एक दो तीन चार। गणपति जी की जय जयकार। गणपति जी हमारे साथ। गणपति जी हमारे साथ। मोरिया रे बप्पा मो। बप्पा मोरिया गार्डन। इसका एक फूल मेरी यहाँ पे आ गया, नहीं कोई मेरी विश पूरी होगी। अरे मम्मी सबकी होगी। सो गाइज अभी हम लॉग इन करते हैं। होपफुली आपको हमारे गणपति विसर्जन अच्छा लगा। प्रदीप कह रहे हैं साड़ी पहन के मॉल चलो, मैंने कहा वो नहीं हो पाएगा क्योंकि बहुत एक्सपोजी साड़ी है। हाँ मैं ये कह रहा हूँ कि इतना अच्छे से विसर्जन हुआ गणपति जी का और ऐसे त्योहार मतलब इंडिया में लोग वैल्यू नहीं करते हैं कुछ लोग, और मुझे लगता है कि सबको हम लोग यंगस्टर्स हैं को आगे लेके जाना है अपनी जनरेशन को, तो वी शुड सेलिब्रेट इट एंड ताकि जो आगे आने वाली जनरेशन है हमारे बाद आएगी उनको भी चीजों के बारे में मालूम चले। सो इट्स गुड टू सेलिब्रेट दीस ओकेजंस, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो लेट आवर इंडियन कल्चर बी अलाइव एंड इट शुड नॉट डाई। हम लोगों के साथ और आगे बढ़ना चाहिए और अच्छी धूमधाम से बढ़ना चाहिए। So guys, don't forget to like, share and subscribe to my channel and we'll keep coming back more such kind of videos. Bye! Bye.